Hello students, as we had done in our last video, the marketing management, we have already started this topic and this is a wide topic, so definitely many more videos are going to come to your way so that you finish up with this chapter. So now, we will be learning about the product mix. From where is this product mix word came? This has come from when we were doing the marketing mix, the theory of 4 P's. हमने पढ़ी थी the theory of 4 P's. What are the P's? हम लोग revise कर लेते हैं पहले. P for product, P for price, P for place or physical distribution, and the last P is for promotion. So these 4 P's are the elements of marketing mix, right? So today we will be talking about the product mix. Now this product mix means from where the idea has to come, that which product we have to choose. So what we will be learning today is that once the businessman has decided that this is my product, what steps he has to follow, what things he has to do, what all things he has to think about. So number one he has to think about is branding, which simply means that I should be given some name. Similarly, the product of the businessman should be given some name. So giving the name, the process of giving the name is known as branding. Now this name is classified as one is the generic name and the other one is the brand name. What is the generic name? See, G, Gen, Jeans. Generic name means the name, that common name which everyone knows. Like, this is a marker. Now, what is the generic name that this is a marker? Everyone knows. You ask anybody, aap se main puch rahi hu, kya hai? Aap definitely bol rahe honge, I'm marker. So, this is a marker, is a generic name which everyone knows. Now, what is the company of this marker? AbbGel. Now, this company, AbbGel, is the brand name. And the generic name is that common name which everyone knows. Like if you talk about the fan. See, so what is the generic name? That is a fan. But what is the brand name? Kaun si company ka fan hai? Usha ka hai, Orient ka hai, Hewlett ka hai, Philips ka hai. Kaun si company ka fan hai? That is the brand name. Right? So now we have done this brand name. What is the brand mark? The brand mark is the mark as a symbol. It is a symbol which the brander, which the businessman designs for his brand. Like we have seen the mark of Nike. It is something like this. Yes, we have seen the mark of Mercedes. It is in the shape of star. Right? So these are the marks which the businessman decides, fixes and publicizes for his product. So that is known as the brand mark. Now what is the trademark? Trademark is the legal protection he gets from the government. He gets from the authorities. Like if we talk about the electrical appliances, so it is compulsory to be marked as ISI mark. All the electrical appliances are compulsory to be marked ISI. That is, they are legally protected, they are safe to use, they are authorized. So this is the trademark, right? So what are the features of a good brand? Achha naam hone ka kya kya feature hai? Number one, short and simple. Chota hona chahiye aur aasan hona chahiye. Zyada difficulty nahi honi chahiye bolne mein. Secondly, easy to pronounce. Pronounce karne mein aasani honi chahiye. Agar aap French naam de denge apne product ko, to definitely jo normal regular aadmi customer aapka, usko bolne mein thodi si pareshani hogi.
और अगर बोलने में परेशानी होगी तो शॉप में जाके क्या कह के मांगेगा, तो डेफिनेटली वो आपका प्रोडक्ट अवॉइड करेगा और आपका कॉम्पिटिटर को चूज कर लेगा. नेक्स्ट इज यूनिक एंड डिस्टिंक्टिव. यूनिक इज अलग सा एंड डिस्टिंक्टिव आपके कॉम्पिटिटर से तो अलग डेफिनेटली होना चाहिए, थोड़ा हटके होना चाहिए. एंड लास्ट इज मीनिंगफुल. कोई सेंसफुल नाम होना चाहिए, कोई सेंसिबल नाम होना चाहिए, कोई ऊटपटांग नाम नहीं होना चाहिए. राइट, सो दीज आर द फीचर्स ऑफ अ गुड ब्रांड नेम. नाउ वी विल बी शिफ्टिंग अप टू द पैकेजिंग. व्हाट इज द पैकेजिंग? पैकेजिंग इज बेसिकली द प्रोटेक्शन प्रोवाइडेड टू माय प्रोडक्ट. Packaging is the protection given to my product is known as packaging. I will give you one example for this. See, I've got this for you. This is a packet of biscuit, right? Now, it has got this cover on this. Iske andar directly biscuit hai, theek hai? To ye jo cover hai, ye kya hai? Meri packaging. Agar main isko kagaz ki packing dungi, to agar ye bheeg jayega, to sare biscuit kharab ho jayenge. इसीलिए प्रोडक्ट की क्वालिटी, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, उसकी प्रॉपर्टी देखने के बाद ही उसको पैकेजिंग दी जाती है. सो दिस इज द प्रोटेक्शन फॉर माय बिस्किट्स. नंबर वन इज प्राइमरी पैकेजिंग. व्हाट इज द प्राइमरी पैकेजिंग? द फर्स्ट कवरिंग ऑफ माय प्रोडक्ट. लाइक इफ आई ओपन अप दिस, इसके अंदर डायरेक्टली क्या है? बिस्किट. तो बिस्किट के साथ सबसे पहले कवरिंग कौन सी है? आउटर कवर. तो ये जो आउटर कवर है ये कौन सी पैकेजिंग है? प्राइमरी पैकेजिंग. राइट, नाउ व्हाट इज द सेकेंडरी पैकेजिंग? सेकेंडरी पैकेजिंग जैसे कि पार्ले जी की सेकेंडरी पैकेजिंग नहीं आती है, लेकिन बहुत से प्रोडक्ट की सेकेंडरी पैकेजिंग आती है. जैसे कि हम बात करते हैं टूथपेस्ट के बारे में. टूथपेस्ट की प्राइमरी पैकेजिंग क्या है? द ट्यूब. एंड व्हिच इज द सेकेंडरी पैकेजिंग? वो गत्ते के पतले से कार्डबोर्ड के बॉक्स में आता है. दैट इज द सेकेंडरी पैकेजिंग फॉर अ टूथपेस्ट. राइट, नाउ व्हाट इज द ट्रांसपोर्टेशन पैकेजिंग? ऐसा कार्डबोर्ड, ऐसा कॉरियोगेटेड बॉक्सेस जो प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने में मदद करते हैं. ऐसी प्रोटेक्टेड पैकेजिंग जो एक प्रोडक्ट को एक प्लेस से दूसरी जगह माइग्रेट करने के लिए असॉर्ट करके पैक किए जाते हैं. दैट इज द ट्रांसपोर्टेशन पैकेजिंग. Am I clear? Primary packaging is the first packaging which touches my product. Secondary packaging is the next packaging to the primary one. And the transportation packaging which is used, which is the corrugated boxes, जिनको हम हिंदी में पेटियां कहते हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह माल ट्रांसफर करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं. Now, what are the features of these packaging? जल्दी से देख लेते हैं. Number one, product differentiation. आपका पैकेट थोड़ा सा आपके कॉम्पिटिटर से तो अलग होना ही चाहिए. ये आपको मार्केटिंग में हर स्टेप पे ध्यान रखना है कि मैं अकेला बाजार में नहीं खड़ा, मेरे कॉम्पिटिटर्स भी हैं, और अगर मुझे रेस में नंबर वन आना है तो मुझे कॉम्पिटिटर के एक्शंस का ध्यान रखना पड़ेगा. सेकेंड इज प्रोटेक्शन. पैकेजिंग ऐसी होनी चाहिए कि वो प्रोडक्ट को संभाल के रखे. जैसे मैंने अभी आपको बताया, अगर बिस्किट की कागज की पैकेजिंग होती तो वो खराब हो जाती. नंबर थ्री, आइडेंटिफिकेशन. मेरे प्रोडक्ट की पैकेजिंग ऐसी होनी चाहिए कि मैं उसको अपने आप ही आइडेंटिफाई कर सकूं. उसकी पैकेजिंग इंटरेस्टिंग होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, कैची होनी चाहिए, कलरफुल होनी चाहिए. कन्वीनियंस, आसानी से खुल जाए. अगर ये बिस्किट का पैकेट ऐसे ना खुलता और मुझे इसके लिए सिजर्स लेना पड़ता तो डेफिनेटली मैं थोड़ा सा अवॉइड करती, क्योंकि यहाँ मेरे पास सिजर्स अवेलेबल नहीं है. सो दिस सिचुएशन कैन हैपन विद एनीवन. प्रोडक्ट की पैकेजिंग ईजी टू ओपन होनी चाहिए. एंड लास्ट इज प्रमोशन. मेरे प्रोडक्ट की पैकेजिंग इतनी कैची होनी चाहिए, इतनी बढ़िया होनी चाहिए कि वो अपने आप अपने प्रोडक्ट की प्रमोशन कर ले. ठीक है, I want to discuss one example with you after this. See, this I have already shown you. This is a Parle Ji biscuit, right? Now, this is a red color packet which is on which this girl is printed, which is a very old girl who comes in all the advertisements which are published or which are shown on media for Parle Ji, right? This is a new packaging. You remember this biscuit? Yes, this is again packaging, and in this packet is the, I think this is the oldest one. सबसे पहले हमने, मैंने जब पार्ले जी देखना शुरू किया था तो वो ऐसे ही आता था, और आज तक ये ऐसे ही आता है. बस उस समय
ये क्वालिटी थोड़ी अलग होती थी, अब पैकेजिंग की क्वालिटी थोड़ी अलग है, बट द डिजाइन आर ऑलमोस्ट द सेम. एंड नाउ दिस इज द लेटेस्ट पैकेजिंग फॉर पार्वती. सी नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रमोशन. इन्होंने इस पे छोटा भीम छुपा दिया है, तो विच मीन्स जो छोटे भीम के लवर्स होंगे वो इस पैकेज को तो डेफिनेटली कंज्यूम कर ही लेंगे. इसको बोलते हैं मेरी पैकेजिंग, कि मैं पैकेज को देख के ही अट्रैक्ट हो गया और मैंने प्रोडक्ट को खरीद लिया. और यही सब करना पड़ता है कंपनीज को, कि एक ही प्रोडक्ट को ग्रेड करना पड़ता है, उसको अलग अलग पैकेजिंग, उसको इम्पोर्टेंट कलर्स, कैची कलर्स डाल डाल के डिजाइन करना पड़ता है, जिससे कि प्रोडक्ट ऑटोमेटिकली कैची बन जाए, राइट. तो ये वाला पैकेज तो बच्चे भाग भाग के खरीद रहे होंगे आई एम श्योर, क्योंकि इस पे छोटा भीम छपा गया है इन्होंने. तो जो लोग भी छोटा भीम को पसंद करते हैं, दे मस्ट बी कंज्यूमिंग इट श्योरली, राइट. नाउ आई मूव ऑन टू माय लास्ट टॉपिक ऑफ दिस वीडियो, दैट इज लेबलिंग. लेबलिंग मींस आई हैव गिवन ऑल द इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू माय प्रोडक्ट ऑन द कवर, व्हिच इज दिस, यू कैन सी दिस. So this package ka jo written material hai that acts as a carrier of information. Ye jitni bhi is pe information likhi gayi hai, ye sab consumer ke kaam mein aati hai. Ye isiliye chhapai jati hai taki consumer ko package ki sari details apne aap pata chal jaye. Wo har wali company mein phone to karega nahi ji isme kya kya hai. To definitely wo sab tedious cheezon ko avoid karne ke liye ye sab kuch kar diya jata hai. Now let us see the features. Describe the product. हमारा पैकेज, हमारा लेबल ऐसा होना चाहिए कि वो हमारे प्रोडक्ट को अच्छे से डिस्क्राइब कर दे कि इसके अंदर है क्या एक्चुअली. स्पेसिफाई इट्स कंटेंट. इसके पीछे आप लोग भी बाहर से जाके खरीदिए या कुछ भी खरीदिए, जाके आपके घर में ही होगा, उसमें इंग्रेडिएंट्स का पैकेट कॉलम देखिए, जरूर कंटेंट्स और इंग्रेडिएंट्स के ऊपर लिखे होंगे. इंग्रेडिएंट्स का मतलब कि ये बिस्किट बनाने में कौन कौन सी चीजों का इस्तेमाल किया गया है. नंबर थ्री, प्रमोट सेल. मेरा लेबल सी यहाँ पे लिखा है 18% एक्स्ट्रा, तो ये क्या हो गया, सेल को प्रमोट कर रहा है कि लोग समझ रहे हैं कि इसके अंदर फालतू बिस्किट आ रहा है, इसमें अपना बाहर है. हेल्प्स इन ग्रेडिंग, ग्रेड करने में हेल्प करता है. अब ग्रेड में कैसे हेल्प करता है, जैसे कि मैं बात करूंगी रेड लेबल चाय की, रेड लेबल ग्रुप बॉन्ड, रेड लेबल टी. नाउ दैट कम्स इन रेड कलर, दैट कम्स इन येलो कलर, दैट कम्स इन ब्लैक कलर. तो मैं अपना प्रोडक्ट आइडेंटिफाई कैसे करती हूँ, कलर के हिसाब से, तो ग्रेड्स के हिसाब से. जैसे कि हम टाटा चाय की बात करते हैं, एक नॉर्मल टाटा टी का पैकेट आता है, कंज्यूम्ड बाय ऑलमोस्ट ऑल द पीपल, राइट. एक टाटा प्रीमियम कर दिया उन्होंने, जिससे ग्रेड थोड़ा बढ़ गया, जो थोड़ा सा अच्छे मिडिल क्लास वाले लोग लेते होंगे या जो भी लेते होंगे, और फिर अब उनको टाटा गोल्ड भी कर दिया है, जो बिल्कुल ही प्रीमियम प्रोडक्ट बना दिया है. तो ये हमारी टारगेट मार्केट के हिसाब से हम लोग ग्रेडिंग कर देते हैं प्रोडक्ट की. एंड द लास्ट इज प्रोवाइडिंग लीगल इंफॉर्मेशन ऑन द पैकेट. अगर पैकेट पे कोई लीगल इंफॉर्मेशन देना कंपलसरी है, जैसे कि बिस्किट के ऊपर सारा कंपनी का LIC नंबर एंड बहुत सारी चीजें इसके ऊपर मेंशन है, विच इज रिक्वायर्ड, इस पे बैच नंबर लिखा हुआ है विच इज रिक्वायर्ड, तो ये सब हमारी लीगल प्रोटेक्शन में आ जाती है, विच आर कंपलसरी टू बी प्रिंटेड ऑन द पैकेट, राइट. सो दिस इज द मोस्ट सिंपलेस्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर. आई होप आपको इनको डेफिनेटली समझ में आया होगा, और नहीं आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोबारा से देखिए, बार बार देखिए, और कोई भी पैकेट को जाके एक्सप्लोर कीजिए. थैंक यू.